एक कॉकटू ने पहाड़ की चोटी पर घोंसला बनाया था। वहां से दृश्य बहुत सुंदर था, लेकिन वहां कई खतरे भी थे। कुछ ही दिनों में कॉकटू ने कई अंडे दिए और कुछ दिनों के बाद अंडों से 4 सुंदर बच्चे निकले। कॉकटू को अपने चूजों से बहुत प्यार था। एक दिन कॉकटू अपने चूजों के लिए भोजन लेने बाहर गया, लेकिन दुर्भाग्यवश 4 में से एक चूजा घोंसले से बाहर गिर गया। अब जब कॉकटू वापस लौटा तो उसने देखा कि एक चूजा गायब था। तब चूजों ने अपनी मां को सारी बात बता दी। कॉकटू ने अपने बच्चे को हर जगह ढूंढा, लेकिन वो नहीं मिला और वो रो रही थी क्योंकि किसी ने भी लाइक या सब्सक्राइब नहीं किया है।